हाय गाइस, टीच अनरिडल हिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो गाइस, आज के अपने इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि अपने ऐसी फ़ोटो एडिटिंग मोबाइल ऐप्स के अंदर ऐसे कैसे एडिट करें ताकि आपकी फ़ोटो प्रोफेशनल लगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट कर सके। गाइस, फ़ोटो एडिटिंग ऐप्स के अंदर इस तरह के फ़ोटो एडिट करना बहुत ही सिंपल है। इसके लिए आपको कुछ स्टेप फॉलो करने होते हैं। बस आप मेरे साथ इस वीडियो में आप एंड तक बने रहे। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि वीडियो एंड होने तक आप ऐसा एडिट सीख जाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं, अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।